Yes. Okay, so let us see the next part in magnetism. In last lecture, we already seen the concept of the Coulomb's law in magnetism, right? And we already seen the concept of magnetic induction here in case of magnetism. Very good. अगर starting से अगर देखा जाए तो you can just see this is just like a lines of force diagram for magnetic poles. So whenever the magnetic poles are like this, kept in front of each other, then the magnetic field due to these poles is produced like this. So north pole and south pole. तो इस तरह से ये lines of force यहाँ पे produce होते हैं. इनके जो properties है, तो वो भी हमको अच्छी तरह से समझने हैं कि we can see the lines of force actually start from north pole and end up to the south pole outside the magnet. Okay, we can just see from this diagram that the lines of force just start from north pole and end up to the south pole outside the magnet. But if you just see inside the magnet, they start from south pole and travel back to north pole again. So that means lines of force जो है, magnetic lines of force जो होते हैं, वो हमेशा loops form करते हैं. भले हमको यहाँ पे वो lines of force जो है, वो simply दिख रहे हैं कि यहाँ पे north pole से वो south pole की तरफ जा रहे हैं continuously इस तरह से. They can bend, but they cannot intersect each other. कभी भी दो lines of force जो है, वो intersect नहीं कर सकते एक दूसरे को. तो ये सभी जो properties lines of electric lines of force के जो properties थे, वही यहाँ पे properties magnetic lines of force के भी बनने वाले हैं. सिर्फ वहां पे दो प्रॉपर्टीज डिफरेंट है, ठीक है. वो सबसे पहला ये है, जैसा हमने देखा था कि लाइंस ऑफ फोर्स स्टार्ट फ्रॉम पॉजिटिव चार्ज एंड एंड अप टू द नेगेटिव चार्ज, ये इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स का प्रॉपर्टी है. लेकिन अगर हम मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स के बारे में बात करेंगे तो पता चलता है कि द मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम नॉर्थ पोल. सपोज दिस इज नॉर्थ पोल, सो दे विल स्टार्ट फ्रॉम नॉर्थ पोल एंड दे विल जस्ट ट्रेवल टू द साउथ पोल आउटसाइड द मैग्नेट. But inside the magnet, they will travel back from south to north here in this way. Okay, इस तरह से वो travel करते हैं. That means they always circulate in this way. That means they always form a loop in this way. तो ये हमेशा loop form करते हैं. तो क्योंकि देखो बाहर में वो north से south की तरफ जाते हुए दिख रहे हैं, लेकिन अंदर में अगर देखा जाए तो वो south से north की तरफ वापस जा रहे हैं. इसीलिए हमको ये बोलना पड़ेगा कि they are forming the loops in this way. So magnetic lines of force always form loops. ये सबसे पहली बात. और दूसरा डिफरेंस जो बता रहा था मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स के बीच में, तो वो ये है कि इलेक्ट्रिक लाइन्स ऑफ फोर्स कैन नॉट पास थ्रू द कंडक्टर बट दे कैन इजिली पास थ्रू द इंसुलेटर. ये प्रॉपर्टी है लाइन्स ऑफ इलेक्ट्रिक लाइन्स ऑफ फोर्स का. बट मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स के अंदर ऐसा नहीं है, ठीक है. दिस इज नॉट ट्रू इन केस ऑफ लाइन्स ऑफ फोर्स that they will not pass through the conductor and they will pass through insulator only. No, that is not a property. So these are the two basic difference points between the lines properties of lines of force, magnetic lines of force and electric lines of force. All the rest of the properties are already the same. ठीक है, बाकी बचे हुए जो properties है तो वो exact same ही होंगे. जैसा कि if we just draw the tangent to the lines of force at any point, then it will give us the direction of magnetic field at that point. Like this. So किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर हम इस मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स को अगर टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, इस तरह से टचिंग लाइन अगर ड्रॉ करते हैं, सो दैट लाइन विल गिव अस द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड एट दैट पॉइंट इन दिस वे. सो मैग्नेटिक फील्ड विल बी डायरेक्टेड अलॉन्ग द टेंजेंट ड्रॉन टू द लाइन ऑफ फोर्स एट एनी पॉइंट इन दिस वे. ओके, तो इस तरह से टेंजेंट ड्रॉ करके हम लाइन्स ऑफ टेंजेंट ड्रॉ करके हम मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता कर सकते हैं किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे जहाँ पे चाहिए हमको वहाँ पे, ठीक है. और उसके बाद दूसरी बात हमने यहाँ पे देखी थी, वी कैन जस्ट सी दिस डायग्राम हियर इन डिटेल. सो इन दिस वे वी कैन सी द लाइंस ऑफ फोर्स जस्ट स्टार्ट फ्रॉम नॉर्थ पोल, दे जस्ट ट्रेवल टू द साउथ पोल आउटसाइड द मैग्नेट. बट इफ यू जस्ट सी केयरफुली इनसाइड द मैग्नेट, देन दे विल ट्रेवल फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ बैक लाइक दिस. एंड दैट्स व्हाई देयर इज अ वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस्ड इन द इंटीरियर ऑफ द मैग्नेट ऑलवेज. तो किसी भी वो इलेक्ट्रोमैग्नेट हो या नॉर्मल फिजिकल मैग्नेट हो, तो दोनों के केस में क्या होता है कि इस मैग्नेट के नॉर्थ और साउथ पोल के बीच वाले रीजन में बहुत स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ रहता है. तो ये हमको अच्छी तरह समझना है, ठीक है. अगेन वी कैन जस्ट सी दिस इज द डायग्राम
which happens when the south and south poles are brought together. तो मतलब जब south pole south pole हम नजदीक लेके आते हैं तो lines of force just bend and do not touch each other, but they try to be maximum apart from each other in this way. And this is all about, we have just seen about the magnetism last time. That is, the magnetic length is different from geometric length, and it happens to be actually 5/6 times of the geometric length. उसके कई सारे examples भी हमने देखे थे. And the most important, Coulomb's law in magnetism. We have just understood. जैसे Coulomb's law electrostatics के अंदर होता है, same वैसे ही Coulomb's law magnetism में भी होता है. तो magnetism के अंदर का Coulomb's law क्या कहता है? The force of attraction or repulsion between any two poles, magnetic poles here, is always proportional to the product of their pole strengths and inversely proportional to the square of distance between them. And the constant of proportionality between them is denoted by mu naught upon 4 pi, which is the constant here. So, and this mu naught here is called as the permeability of the vacuum, okay, which gives us an idea about how much the medium allows the two magnetic poles to interact between them. So it will be mu naught. But if suppose any other medium is considered here, then that permeability of that medium will be considered as mu here. So usko mu denote karenge. Aur aise case mein ye jo ratio hai, mu upon mu naught, ye wala ratio isko hum bol denge mu r. That is the relative permeability in this case. Okay. Yes. And also we have seen the concept of magnetic induction, which is the force acting per unit pole strength. In the same way as electric intensity is going to be the force acting per unit charge here in this way. And also we have seen the unit, SI unit of magnetic poles, magnetic induction is actually Tesla, and it is also its easiest unit is going to be Gauss. And there is a relationship between this Tesla and Gauss, that is, one Tesla equal to 10 raised to 4 Gauss, or one Gauss is going to be 10 raised to 4 Tesla. Okay. And yes, we all understood the concept of magnetic flux also. So magnetic flux ka jo concept hai, so it is the number of lines of force, magnetic lines of force passing through unit area or given area is actually called as the magnetic flux. But if we just find out the flux density, so flux density agar hum nikalne ke liye try karte hai, so that actually becomes actually to be the magnetic induction. The in the same way as the in case of the electric intensity, the flux density happens to be the electric intensity. So in this way here, the flux density in case of magnetic field, that is flux per unit area, happens to be the magnetic induction, and flux is measured in Weber. Okay, remember. And because of that, the magnetic induction also gets another unit, that is Weber per meter square. Yes. Okay, so all these things we already done in the last lecture. Okay, so let us move further in this chapter. Just to wait a second. Okay, so let us move further. Now we can just define the concept of magnetic dipole. Okay, in the same way as we have considered the electric dipole. If you have seen in the electrostatics, there is a concept of electric dipole. Okay, see, electric dipole consists of two opposite charges, one positive charge and a negative charge, which are just separated from by some distance from each other. So in dono ke beech mein kuch na kuch distance hua karta hai, and this distance is actually called as 2L here, and this positive charge will be actually denoted by plus Q in this way, and the negative charge here can be denoted by minus Q like this. And so this is the minus negative charge. So the two equal charges which are separated by some distance from each other, that is called as the electric dipole. And also we have just seen in electrostatics that the electric dipole moment, okay, is electric dipole moment jo hota hai, is electric dipole ka, it is the ability of this whole dipole to exert any force or produce electric field in the space. तो इसलिए ये पूरा इस डायपोल का जो स्ट्रेंथ होता है, पूरे डायपोल का ओवरऑल स्ट्रेंथ, उसको हम बोलते हैं एक्चुअली इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट, एंड इट इज डिनोटेड बाय पी, एंड इट इज डिफाइंड एज द वन चार्ज मल्टीप्लाइड बाय द डिस्टेंस बिटवीन दीज टू चार्जेस, दैट इज क्यू इनटू 12
This is actually the formula for electric dipole moment, remember. And this electric dipole moment is actually going to be the vector quantity, which is directed from negative charge to positive charge like this. So iska jo direction hai wo hamesha negative se positive ki taraf diya jata hai. It's going to be a vector. And hence we can just express it as P bar in this way. So P bar is going to be the vector which is directed from negative charge to positive charge. And obviously the dipole moment will actually be measured in the units of कूलम मीटर, ठीक है. इसका जो एसआई यूनिट होगा तो वो रहेगा कूलम मीटर, ठीक है. बिकॉज चार्ज इज मेजर्ड इन कूलम एंड 12 दैट इज द डिस्टेंस बिटवीन दिस टू पोल्स और द T2 चार्जेस इज गोइंग टू बी मीटर मेजर्ड इन मीटर एंड दैट्स व्हाई इट्स एसआई यूनिट बिकम्स कूलम मीटर. ओके, ये सी जो है वो सी का कैपिटल सी है, उसको हमको कूलम यहाँ पे याद रखना है और गलती से भी उसको स्मॉल सी नहीं लिखना है. अगर गलती से भी तुमने अगर स्मॉल सी लिख दिया तो वो पढ़ने वाला उसको क्या पड़ेगा, सेंटीमीटर पड़ेगा और उसको कूलम मीटर ही लिखना है, उल्टा भी नहीं लिखना है. मीटर कूलम अगर लिख दिया तो वो पढ़ने वाला उसको मिली कूलम पढ़ सकता है. तो इसलिए हमको ये कन्वेंशन याद रखना है, ठीक है. तो इसलिए उसको कूलम मीटर एक्सप्रेस करने के लिए द ऑर्डर इज इम्पॉर्टेंट एंड कैपिटल स्मॉल इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. ओके, तो ये हमको अच्छी तरह से याद रखना है. और उसके बाद हम देखते हैं कि ये जो डाइपोल होता है, इस डाइपोल की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होता है, तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड अलग अलग पॉइंट्स पे हम फाइंड आउट कर सकते हैं. जैसा कि हमने ऑलरेडी देख सकते हैं कि अगर सपोज वहाँ पे हमारे पास एक डाइपोल है जिसमें एक पॉजिटिव चार्ज और ये एक नेगेटिव चार्ज है, इससे ये डाइपोल बना हुआ है और इसके सेंटर से मतलब ये पॉइंट से अगर एक आर डिस्टेंस पे रहने वाला एक पॉइंट अगर हम ले लेंगे अलॉन्ग द एक्सिस, ओके, उसके एक्सिस पे अगर एक आर डिस्टेंस पे एक पॉइंट अगर पकड़ लिया, ये सपोज एक पॉइंट है जो यहाँ से आर इतने डिस्टेंस पे है, ठीक है, एक्सिस पे है अलोंग द एक्सियल पॉइंट, तो ऐसे वाले पॉइंट पे कितना मैग्नेटिक इंडक्शन पैदा हो, सॉरी कितना इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होता है या कितना इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी पैदा होता है, तो वो डिपेंड करता है उसके मैग्नेटिक उसके इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट के ऊपर, जिसको हमने यहाँ पे पी से डिनोट करके रखा है. और ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस भी हमको मैटर करता है, वो इट इज गोइंग टू बी आर हियर. सो इफ दिस आर इज द डिस्टेंस ऑफ द पॉइंट पी फ्रॉम दिस और दिस पॉइंट वेयर द इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी इज टू बी फाउंड आउट एंड एल इज गोइंग टू बी द सेमी लेंथ ऑफ द डाइपोल. तो इस डाइपोल का जो सेमी लेंथ है, सेमी लेंथ मतलब मिड पॉइंट से ये निगेटिव चार्ज का डिस्टेंस ये बनेगा स्मॉल एल, या तो फिर मिड पॉइंट से इस पॉजिटिव चार्ज का जो डिस्टेंस है उसको भी हम एल बोल सकते हैं, नो प्रॉब्लम. ओके, सो दैट वी कैन जस्ट गेट दिस 2L हियर एंड वी कैन जस्ट फाइंड आउट द इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट अ पॉइंट अलोंग द एक्सिस ऑफ दिस डाइपोल टू बी इक्वल टू, तो उसको हम डिनोट करेंगे ई एक्सिस से, ठीक है, ई एक्सिस. ओके, इट विल एक्चुअली बी इक्वल टू 1/4πε0 into P upon R cube. Actually it is 2PR upon R square minus L square the whole raised to 2. Okay, this is actually the formula for finding the electric intensity at a point along the axis of this dipole. But for the short dipole, agar ye dipole bahut chhota hai, if L square is going to be very, very small than R square. So in that case, we can just neglect this L square and consider this R square minus L square to be simply R square only. So if we have R square considered, then this formula will be simplified and reduced a simple formula. Which we can write like this. Electric intensity at a point along the axis of a electric dipole is going to be actually 1/4πε0. इंटू अब यहाँ पे आर रेस टू फोर आ जाएगा, क्योंकि एल स्क्वायर अगर हट जाएगा तो वहां पे आर स्क्वायर का स्क्वायर मतलब आर रेस टू फोर बचेगा, लेकिन एक एक आर कैंसिल हो जाएगा और उसकी वजह से हमको मिलेगा 2π/r³. ये सिंपल सी बात हमको याद रखनी है. दिस इज द फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग द इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी एट अ पॉइंट अलॉन्ग द एक्सिस शॉर्ट डाइपोल. अब ये हमको अच्छी तरह से याद रखना है, वॉट इज शॉर्ट डाइपोल. शॉर्ट डाइपोल इज द डाइपोल हुज
distance between the two poles is going to be very, very small as compared to the distance of the point where the electric intensity is to be found out. Okay, तो जहाँ पे हमको electric intensity ढूंढ के निकालना है तो उस point के से जितना distance है उसके comparison में इस dipole का जो ये P जो L जो है वो बहुत छोटा होना चाहिए, तब जाके हम ये वाला formula use कर सकते हैं आराम से. चलो ठीक है, no doubt. Now we can just see what happens in case when the electric dipole का हमको electric field निकालना है उसके equatorial point पे. Okay, if we consider an another electric dipole here, ये suppose electric dipole है हमारे पास जिसमें positive charge और negative charge यहाँ पे है, and line joining these two is suppose here in this way, ये उनको दोनों को join करने वाला line है suppose. अभी अगर हम equator अगर draw करते हैं तो equator पे कोई भी एक point consider कर लो. Suppose this is the equator of the dipole, and if you just consider any particular point on this equator here, P suppose, which is going to be at a distance r from the center of the dipole. ठीक है, तो ये P point जो है वो यहाँ पे center से suppose r इतने distance पे है. This distance is actually going to be r. Then at that point P here, the electric intensity can be found out by using a special formula, which is given by 1 upon 4 pi epsilon naught once again into, here it is, simply P upon R square plus L square, the whole raised to 3 by 2. Okay. Yes, this is the formula for finding the electric intensity at a point along the equator of any dipole. Okay. And if suppose once again, if this L square is going to be very, very small than R square, that means this dipole is very short. ठीक है, बहुत छोटा डायपोल अगर है तो उस केस में हम ये देख सकते हैं आराम से कि जो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी एट दैट इक्वेटोरियल पॉइंट इज एक्चुअली गोइंग टू बी, ये जो है L square यहाँ पे निग्लिजिबल हो जाएगा, और L square को निग्लेक्ट करने की वजह से हम यहाँ पे R square plus L square raised to 3 by 2 करेंगे तो वहाँ पे 2 2 कैंसिल हो जाएगा, और उसकी वजह से हमको यहाँ पे मिलेगा 1 upon 4 pi epsilon naught into P upon R cube simply. ठीक है, तो दिस विल बिकम एक्चुअली द formula for finding the electric intensity at a point along the equator of any dipole. Okay, acha, abhi before moving to the magnetism, kyunki yahan pe iska magnetic version bhi humko dekhna hai. Theek hai, pehle wo dekh lenge. Dekho ek baar theek se, agar hum yahan pe magnetism ke bare mein baat karte hain, so we can just see, suppose we have a magnet, okay, suppose this is a magnet, and suppose there is a line axis, ye iska axis jo hai, suppose this is the axis of this bar magnet. Okay, and along the axis there is some point, ek point yahan pe hum consider kar lete hain jisko maan lenge suppose P here. Theek hai, to is point P ke upar jo magnetic action banta hai is magnetic field ki wajah se, is magnetic moment ki wajah se, matlab magnetic dipole ki wajah se, yahan pe south pole, yahan pe north pole hai, aur iski wajah se jo magnetic moment, magnetic field yahan pe banega axial point pe, so it is given by the formula B axis, we can say, which will be actually mu naught upon 4 pi into, here it will be 2 m r, that is to be divided by r square minus l square, the whole square. Okay. ओके, तो ये फॉर्मूला है.
Yes, magnetic induction at a point due to the magnetic dipole at a point due to the along the axis of the dipole. Okay, तो axis के ऊपर जो भी point है तो उसका distance अगर यहाँ से r मान लिया जाता है, ठीक है. अभी देखो यहाँ पे r मतलब क्या है वो समझो ठीक से, और l मतलब क्या है वो भी अच्छी तरह समझ के लो. देखो if you just see this center, तो ये center से इस point P का जो distance है वो actually r कहलाता है. So this distance is actually going to be r here, okay? And l मतलब क्या है? तो ये देखो, ये जो distance है, this distance is actually going to be l. ये center से north pole का या south pole का जो distance है, तो वो यहाँ पे l रहने वाला है, okay? तो इसको हम l से denote कर सकते हैं आराम से. This is going to be l and this is also going to be l. And because of that only, actually this total length or magnetic length becomes 2L here. तो ये 2L उसी की वजह से बनता है. अच्छा. और at the same time, if we just have the simplification of this, if suppose L is going to be very very small than R, मतलब अगर वो short dipole है, if the dipole is very very small, then in that case we can just neglect this L square. So in that case, R square minus L square will actually be approximately equal to R square only. And this formula will just get modified as, so B axis is going to be equal to mu naught upon 4 pi into, here it is going to be 2 MR upon, we agar, suppose yahan pe R square minus L square ke badle agar simply R square rahi jata hai, to usko hum likh sakte hai R square ka whole square actually. और इसकी वजह से यहाँ पे ये आर रेस टू फोर बन जाएगा, जिसमें से एक आर कैंसिल हो जाएगा और हमको मिलेगा फाइनली एक्सिस के एक्सियल पॉइंट के ऊपर जो मैग्नेटिक इंडक्शन बनता है, तो वो एक्चुअली म्यू नॉट अपॉन फोर पाई इनटू टू एम इनटू ये आर आर एक कैंसिल हो गया और बाकी नीचे बचा आर रेस टू थ्री हियर ओनली इन दिस वे. एंड एट द सेम टाइम इफ यू सपोज वी हैव अ मैग्नेटिक डायपोल, सिमिलर मैग्नेटिक डायपोल अगर हमारे पास है, लेकिन अभी अगर उसके इक्वेटर पे अगर हमको मैग्नेटिक इंडक्शन निकाल के दिखाना है, ये देखो सपोज दिस इज अ मैग्नेटिक डाइपोल एंड दिस इज द इक्वेटर ऑफ द डाइपोल. ओके, इस डाइपोल का इक्वेटर जो है वो ये है सपोज, और इस इक्वेटर पे एक पर्टिकुलर पॉइंट हम डिनोट कर देंगे, उसको हम बोल देंगे पी हियर सपोज. ठीक है, ये पी सपोज यहाँ पे है, पी इज द पॉइंट. एंड suppose we want to find out the magnetic induction at this point here, which is at a distance of r from the center of the dipole here. So is point ka jo distance hai center se, to wo rahega r. R is going to be the distance. Okay, this is actually going to be r. And at the same time, we can just see this distance is obviously l. So ye jo distance hai, ye yahan pe l rehne wala hai midpoint se. और इवन मिड पॉइंट से साउथ नॉर्थ पोल का जो डिस्टेंस है वो भी यहाँ पे एल ही रहने वाला है. तो इन दोनों डिस्टेंसेस को हम एल बोल सकते हैं हर एक को. सो दैट दिस एल एंड एल एक्चुअली बिकम्स 2L हियर. एंड नाउ वी कैन जस्ट टॉक अबाउट द मैग्नेटिक इंडक्शन एट दिस पॉइंट आर और एट पॉइंट पी विच इज एट अ डिस्टेंस आर फ्रॉम द सेंटर ऑफ मैग्नेट अलॉन्ग द इक्वेटर. अभी ये इक्वेटर पे पॉइंट पे पॉइंट है, तो इसलिए मैग्नेटिक इंडक्शन एट अ पॉइंट अलॉन्ग द इक्वेटर is actually going to be given by this formula mu naught upon 4 pi into, here it is going to be m upon r square plus l square the whole raised to 3/2. Okay, so this is actually going to be the formula for finding the magnetic induction at a point along the equator. But again, if this l square is going to be, or l is going to be very very small than r for a short dipole for example, तो शॉर्ट मैग्नेट अगर है तो उस केस में उसका लेंथ, ये लेंथ जो है वो बहुत छोटा होगा एज कम्पेयर टू दिस डिस्टेंस हियर. तो इसलिए उस केस में हम ये एल स्क्वायर जो है निगलेक्ट कर सकेंगे, और ये जो आर स्क्वायर प्लस एल स्क्वायर है, ये देखो आर स्क्वायर प्लस एल स्क्वायर जो है, तो उसको हम अप्रोक्सीमेटली आर स्क्वायर ही लिख सकते हैं. और जहाँ पे जबकि यहाँ पे आर स्क्वायर प्लस एल स्क्वायर का 3/2 पावर है, तो आर स्क्वायर प्लस एल स्क्वायर रेज टू 3/2 जो है, तो उसको हम अप्रोक्सीमेटली क्या लिख सकते हैं, आर स्क्वायर का 3/2 पावर,
जिसको हम लिख सकते हैं आराम से, टू टू कैंसिल होके यहाँ पे बचेगा सिंपली आर क्यूब, राइट? एंड इफ यू जस्ट पुट दिस आर क्यूब हियर इन द डिनोमिनेटर, देन वी कैन बी एबल टू गेट द फॉर्मूला दैट इज बी इक्विवेलेंट और बी इक्वेटर टू बी सिंपली इक्वल टू म्यू नॉट अपॉन 4 पाई इनटू हियर इट इज एम अपॉन आर क्यूब लाइक दिस. सो इन दिस वे वी कैन जस्ट गेट द फॉर्मूला फॉर मैग्नेटिक इंडक्शन एट अ पॉइंट अलॉन्ग द इक्वेटर ऑफ अ मैग्नेट एंड दिस इज फॉर द एक्सिस ऑफ अ बार मैग्नेट. ओके, अभी आपकी तरफ से मुझे एक पोल चाहिए, जबकि अभी यहाँ पे हमने ये दोनों फॉर्मूले जो है वो जनरलाइज किए. दिस टू फॉर्मूले आर वेरी वेरी सिमिलर टू द फॉर्मूले फ्रॉम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स. इलेक्ट्रोस्टैटिक्स हमको ये जो फॉर्मूला मिला था और ये वाला जो फॉर्मूला मिला हुआ है ऑलरेडी, सेम फॉर्मूले हमने यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड किए हैं. द ओनली द डिफरेंस इज दैट पी इज जस्ट रिप्लेस्ड बाय एम हियर. ओके, यहाँ पे एम से उसको रिप्लेस कर दिया गया है, राइट? और एट द सेम टाइम ये जो है इप्सिलॉन नॉट 1/4 पाई इप्सिलॉन नॉट जो होता है उसको हमने एक्चुअली यहाँ पे म्यू नॉट 1/4 पाई से रिप्लेस कर दिया है. बस उतना ही डिफरेंस है, ठीक है, बाकी कुछ भी. और ऑब्वियसली जो डिस्टेंस तो आर ही है, और इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी के बदले हमने क्या किया है, इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी अलॉन्ग द एक्सिस के बदले हमने यहाँ पे मैग्नेटिक इंडक्शन अलॉन्ग द एक्सिस उतना ही रिप्लेसमेंट दिया है. इवन इस फॉर्मूला में भी देख सकते हो आराम से, देखो ठीक से, इफ यू जस्ट सी इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी अलॉन्ग द इक्वेटर के बदले यहाँ पे क्या रहा है, मैग्नेटिक इंडक्शन अलॉन्ग द इक्वेटर. इन द सेम वे हियर द अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट के बदले क्या आने वाला है यहाँ पे, इट इज गोइंग टू बी म्यू नॉट अपॉन 4 पाई हियर. एंड एट द सेम टाइम जो पी होता है, पी मतलब इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, तो उसके बदले क्या यहाँ पे मोमेंट आने वाला है. और नीचे जो आर क्यूब यहाँ पे दिख रहा है तो वो एग्जैक्ट वहां पे भी आर क्यूब है ऑलरेडी, राइट? इवन यहाँ पे भी आर क्यूब है, यहाँ पे भी इस तरफ भी आर क्यूब है, बाकी कुछ भी फर्क नहीं है, बिल्कुल सेम दोनों फॉर्मूले है, सिर्फ इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स को ट्रांसलेट करके हमने मैग्नेटिज्म में किया है. अच्छा, अभी मुझे पोल आपसे ये चाहिए कि देखो, अगर तुमको ये वाले इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाले जो फॉर्मूले है उनका प्रूफ अगर पता है ऑलरेडी, आई होप यू कैन, यू हैव ऑलरेडी डन द इलेक्ट्रोस्टैटिक्स इन डिटेल इन रेगुलर लेवल और इवन इन जेई लेवल ऑल्सो, सो आई होप दैट यू मस्ट नो दिस फॉर्मूले हियर. अगर आपको नहीं पता है तो मैं ये दोनों फॉर्मूले प्रूव करके दे सकता हूँ मैग्नेटिज्म के अंदर, ठीक है? सो इफ इट इज, बट दैट इज नॉट योर एक्चुअली इन योर टेक्स्ट बुक के अंदर उन्होंने डायरेक्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक्स को कंपेयर करके ही उन्होंने डायरेक्ट दिए हुए हैं, डायरेक्ट फॉर्मूले के फॉर्म में ही दिए हुए हैं. लेकिन उसका जो प्रूफ है, प्रूफ आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चैप्टर के अंदर ये जो फॉर्मूले, दोनों फॉर्मूले जो सामने बोर्ड पे लिख रहे हैं उनके प्रूफ के हिसाब से तुमको वो मिलेगा, ठीक है? तो इफ यू जस्ट पुट इट इन द चैट बॉक्स दैट इज इट रिक्वायर्ड to prove both of these formulae for magnetism. ये जो दोनों formulae है वो magnetism के अंदर हमको prove करने के लिए जरूरी है या तुम learn करके लेंगे, तो वो just मुझे chat box के अंदर put कर दो. If you say that you have to prove, then I will just prove it in just 15 to 20 minutes. But you have to remember these formulae as it is. Okay, just put it in the chat box whether I should prove or not these two formulae. अगर तुमको already तुमने electrostatics के अंदर ठीक से किए हैं, so मुझे नहीं लगता कि ये कोई जरूरत होगी. But अगर electrostatics में अगर तुमको इन formulas के proof में कुछ doubt है, तो जरूर हम prove करेंगे ताकि आपके जो doubts है वो clear हो जाए. Just give your opinion fast. चलो ठीक है, सो लेट अस सी. यस, एक ही पोल मिला मुझे, बाकी किसने भी नहीं बोला.
चलो ठीक है, सो लेट अस प्रूव देम इन शॉर्ट. ओके, तो एक दो मिनट में हम फटाफट ये दोनों फॉर्मूले को प्रूव करके लेंगे. ठीक से, यस. Yes. Okay. Just forget about this. And this also. Okay. Let us see the proof of this first. Let us give the names to these points here. This is suppose the North Pole, so we can just express it as N. Here it is the South Pole, so we can call it as NS. And here the magnetic induction. अब यहाँ पे देखो, ये जो पोल है, इस पोल का पोल स्ट्रेंथ हम कंसिडर कर लेंगे M, ठीक है, प्लस M उसको बोल सकते हैं, ठीक है. और यहाँ पे जो साउथ पोल है उसका पोल स्ट्रेंथ हम कंसिडर कर लेंगे माइनस M, ओके, माइनस M उसको बोल सकते हैं, ठीक है. तो अब यहाँ इसमें जो पोल पॉजिटिव जो पोल है या नॉर्थ पोल जो है, इस नॉर्थ पोल की वजह से इस मैग्नेटिक इंडक्शन बनेगा, वो हम निकाल सकते हैं आराम से इस फॉर्मूला से. दैट इज मैग्नेटिक इंडक्शन का फॉर्मूला क्या हमारे पास, बी एन उसको हम बोल देंगे. तो बी एन विल एक्चुअली इक्वल टू, और बी प्लस बोल सकते हैं उसको, ठीक है, बी प्लस मतलब मैग्नेटिक इंडक्शन ड्यू टू दिस नॉर्थ पोल हियर, इट विल बी एक्चुअली इक्वल टू म्यू नॉट अपॉन फोर पाई इंटू एम अपॉन द डिस्टेंस ऑफ दिस पॉइंट बी फ्रॉम नॉर्थ पोल का स्क्वायर. ये जो डिस्टेंस है, तो ये डिस्टेंस कितना रहने वाला है समझ सकते हो ठीक से, इट विल एक्चुअली बी आर माइनस एल. वी कैन जस्ट सी हियर आर माइनस एल, व्हाई, बिकॉज दिस टोटल डिस्टेंस आर, और उसमें से अगर हमने ये एल हटा दिया तो हमको ये बचा हुआ डिस्टेंस मिलने वाला है, इसलिए वो आर माइनस एल रहेगा, इसलिए उसको हम आर माइनस एल लिख देंगे. चलो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल राइट इट एज एन पी स्क्वायर, बट इन द नेक्स्ट स्टेप देन वी कैन जस्ट पुट इट एज आर माइनस एल द होल स्क्वायर. Okay, so this is actually going to be mu naught upon 4 pi into m upon r minus l ka whole square. Okay, so give this as equation number 1. And now we can just try to find out the magnetic induction at the same point P due to the negative or south pole here. We can see. So south pole se jo distance uska hai, to wo kitna hai? To wo agar dekhenge theek se, सो साउथ पोल और पॉइंट पी के बीच में जो डिस्टेंस है, ये टोटल डिस्टेंस रहने वाला है, जिसमें आर भी इंक्लूडेड है और ये एल भी इंक्लूडेड है, तो इसलिए वो आर प्लस एल रहने वाला है, ठीक है. सो वी कैन जस्ट पुट इट एज एस पी फर्स्ट एंड देन वी कैन जस्ट रिप्लेस इट बाय आर माय आर प्लस एल लेटर ऑन. सो इट विल बी म्यू नॉट अपॉन फोर पाई इंटू एम अपॉन एस पी स्क्वायर, करेक्ट है, विच विल एक्चुअली बी इक्वल टू म्यू नॉट अपॉन फोर पाई into m upon r plus l ka whole square. Okay, give this as equation number 2. But here if we just see the directions, then we can just note that the magnetic induction produced due to the north pole here will actually be away from the north pole and directed like this. Okay, so we can just call it as b plus here. Okay, ye b plus jo hai वो इस डायरेक्शन में डायरेक्टेड रहेगा जरूर. और एट द सेम टाइम इफ यू जस्ट सी द मैग्नेटिक इंडक्शन ड्यू टू द साउथ पोल हियर, तो ये साउथ पोल का जो मैग्नेटिक इंडक्शन है वो दैट विल बी डायरेक्टेड अपोजिट टू दिस हियर एंड वी कैन कॉल इट एज बी माइनस, राइट. सो यहाँ पे ये बी माइनस से हम उसको डिनोट कर सकते हैं. एंड नाउ इफ यू जस्ट सी द वेक्टर्स, द बी प्लस and B minus will just be opposite to each other, and that's why the net magnetic induction will actually be directed in this direction here, okay, which is directed towards the positive direction. So isliye yahan pe hum ye likh sakte hain aaram se in the next step that the net magnetic induction at point P here will actually be equal to
B plus minus B minus. ओके तो इन दोनों का डिफरेंस हमको लेना होगा. तो जैसे हम ये ले लेंगे तो अभी देखो यहाँ पे इस इक्वेशंस में अगर देखते हो ठीक से तो ये पूरा इक्वेशन जो यहाँ पे दिख रहा है और ये पूरा इक्वेशन जो हमको दिख रहा है यहाँ पे हमको इसको रिप्लेस करना है. इफ यू जस्ट रिप्लेस देम हियर इन दिस फॉर्मूला देन वी कैन जस्ट सी दैट द कॉमन थिंग्स क्या कॉमन आएगा देख सकते हो ठीक से. इफ यू जस्ट रिप्लेस दिस होल थिंग इन प्लेस ऑफ बी प्लस हियर एंड दिस होल थिंग इज रिप्लेस्ड एज बी माइनस हियर. ओके तो यहाँ पे जो कॉमन आएगा इन दोनों के बीच में तो वो रहेगा म्यू नॉट अपॉन फोर पाई और एम ओनली. सो इफ यू जस्ट टेक इट आउट तो यहाँ पे म्यू नॉट अपॉन फोर पाई इंटू एम. इसको अगर हम बाहर ले लेंगे कॉमन तो अंदर में ब्रैकेट में क्या बचेगा देख सकते हो आराम से. इट विल बी एक्चुअली वन अपॉन आर माइनस एल का होल स्क्वायर माइनस हियर इट इज अगेन वन अपॉन बट हियर इट इज आर प्लस एल और उसका होल स्क्वायर. करेक्ट है. सो इन दिस वे वी कैन जस्ट गेट द मैग्नेटिक इंडक्शन नेट मैग्नेटिक फील्ड हियर इन दिस वे. ओके यस जस्ट फॉरगेट अबाउट दिस फॉर अ व्हाइल. सो दैट इन द नेक्स्ट स्टेप नाउ वी कैन जस्ट सिंप्लीफाई दिस. तो ये बी नेट निकालने के लिए हम क्या करेंगे इसको सिंप्लीफाई करेंगे. तो यहाँ पे म्यू नॉट अपॉन फोर पाई इंटू एम जो है वो वैसे ही रहेगा और ब्रैकेट के अंदर अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो ये वाला जो फैक्टर है वो ऊपर चला जाएगा उस तरफ और ये वाला फैक्टर इस तरफ चला जाएगा. सो आफ्टर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन वी कैन जस्ट गेट दिस एज आर प्लस एल का होल स्क्वायर माइनस हियर इट इज आर माइनस एल और उसका होल स्क्वायर. ओके एंड दैट इज गोइंग टू बी डिवाइडेड बाय हियर आर आर माइनस एल का होल स्क्वायर इंटू आर प्लस एल का होल स्क्वायर. करेक्ट है. एंड देन वी कैन जस्ट बी एबल टू एक्सपांड दिस टू ब्रैकेट्स बाय यूजिंग द फॉर्मूला फॉर ए प्लस बी द होल स्क्वायर एंड ए माइनस बी का होल स्क्वायर. तो अगर हम वो यूज करेंगे यहाँ पे तो हमको नेक्स्ट स्टेप में देखो क्या मिलेगा. सो इफ यू जस्ट एक्सपांड द फर्स्ट ब्रैकेट हियर देन वी कैन बी एबल टू गेट दिस एज आर स्क्वायर प्लस टू आर एल प्लस एल स्क्वायर. ओके एंड माइनस यहाँ पे ब्रैकेट में आएगा ये भी ब्रैकेट में आएगा सपोज तो यहाँ पे आएगा आर स्क्वायर माइनस टू आर एल प्लस एल स्क्वायर. करेक्ट है. एंड अभी यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या आने वाला है देखो वी कैन जस्ट कंबाइन द स्क्वायर्स. ओके या दोनों के स्क्वायर्स जो है वो हम कंबाइन कर सकते हैं यहाँ पे डिनोमिनेटर में और ब्रैकेट में क्या बचेगा तो हम देख सकते हैं आराम से आर माइनस एल इंटू आर प्लस एल और उसका होल स्क्वायर. करेक्ट है. जिसके कारण अब यहाँ पे न्यूमरेटर में अगर देखो ठीक से तो क्या हो रहा है कैंसलेशन क्या इसका होगा ये आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा सीधा और इवन एल स्क्वायर भी कैंसिल हो जाएगा. राइट और बाकी ये जो माइनस ऑफ माइनस ये एक्चुअली प्लस बन जाएगा जिसके वजह से वहां पे टू आर एल प्लस टू आर एल मतलब वो फोर आर एल बन जाएगा नेक्स्ट स्टेप में. ठीक है. और नीचे जो ऑलरेडी है हमारे पास तो अभी अच्छा ठीक है यहाँ पे a प्लस बी इंटू ए माइनस बी एक्चुअली विल बिकम ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. तो वो फॉर्मूला यूज करेंगे यहाँ पे तो हमको मिलेगा आर स्क्वायर माइनस एल स्क्वायर एंड द होल स्क्वायर किप्ट एज इट इज. ओके एंड इस टू आर एल प्लस टू आर एल कैन एक्चुअली बी रिटर्न टू बी सिंपली फोर आर एल. ओके सो लेट अस जस्ट कंबाइन दिस टूगेदर सो एज टू गेट इट एज फोर आर एल. तो यहाँ पे हम उसको थोड़ा सा as 4RL. okay and then we can just be able to get in the next step that is ab dekho yahan pe mu not upon 4 pi is kept as it is and here it is ab yahan pe m jo hai wo iske sath multiply hoga but just wait here this 4 can be split up as 2 into 2 so that we can get this as 2 into ab yahan pe 2l or m और R kept as it is. समझा ठीक से क्या किया हमने इस 4 को हमने 2 into 2 लिख दिया L को वैसे ही रखा और ये जो M है वो यहाँ पे साइड में डाल दिया और R को भी वैसे ही रखा. ठीक है. और इसके बाद फिर नीचे यहाँ पे R square minus L square का whole square
it is just kept as it is. Okay, and then we can be able to get this net magnetic induction here to be simply equal to, देखो यहाँ पे क्या मिलने वाला है, तो mu naught upon 4 pi is kept as it is, and here if we just carefully see this m into 12 actually becomes capital M here. Okay, m into 12 मतलब क्या होता है, कैपिटल एम होता है जिसको हम मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट बोलते हैं, विच गिव्स अस द स्ट्रेंथ ऑफ द मैग्नेट एज अ होल. ओके, सो इसलिए यहाँ पे ये बन जाएगा 2 कैपिटल एम इंटू आर अपॉन अपॉन आर स्क्वायर माइनस एल स्क्वायर एंड द होल स्क्वायर केप्ट एज इट इज, एंड दैट इज व्हाट वी वांट टू प्रूव हियर. ओके, यही हमको प्रूव करना था, हो गया ठीक है. नहीं तो इतना सिंपल तरीके से हम इसको प्रूव कर सकते हैं. If you have any doubt, you can just put it in the chat box. Okay, so let us see the next concept here. Next formula also. So, yahan pe dekho. Just wait. Okay, let us try to prove the second formula here. ये जो सेकेंड वाला जो फॉर्मूला हमने देखा था वो हम यहाँ पे देखेंगे ठीक से. सो उसमें इक्वेटोरियल पॉइंट पे हमको मैग्नेटिक इंडक्शन निकालना है राइट. तो कंसीडर अ मैग्नेट वंस अगेन. दिस इज द मैग्नेट एंड सपोज वी वांट टू फाइंड आउट द मैग्नेटिक इंडक्शन एट अ पॉइंट अलोंग द इक्वेटर ऑफ दिस मैग्नेट. ओके, ये इक्वेटर है, ये सपोज उसका एक्सिस है. ओके, और ये उसके नॉर्थ पोल और साउथ पोल हम डिनोट कर देंगे एन और एस से ठीक है. एंड दिस पॉइंट पी हियर इज द पॉइंट वेयर द मैग्नेटिक इंडक्शन इज टू बी फाउंड आउट राइट. सो नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वील जस्ट जॉइन दिस पॉइंट्स एस एंड पी हियर फर्स्ट. तो एस और पी को हम पहले ज्वाइन कर देंगे और इवन N और P को भी हम ज्वाइन कर देंगे ठीक है. और ये कंसिडर करते हैं कि यहाँ पे ये जो एंगल है इस एंगल को हम बोल देंगे थीटा. ओके, दिस थीटा इज द एंगल बिटवीन दिस एंड ये जो सेंटर है इसको हम नाम दे देंगे O सपोज. और ये जो डिस्टेंस है इस ये तो ऑलरेडी L हमको पता है और ये डिस्टेंस जो है वो भी L है, ये भी हमको ऑलरेडी पता है. लेकिन ये जो डिस्टेंस है वर्टिकल वाला तो ये डिस्टेंस एक्चुअली आर रहने वाला है ठीक है. दिस इज द डिस्टेंस आर हियर वेयर द व्हिच इज द डिस्टेंस ऑफ द पॉइंट पी फ्रॉम द सेंटर ऑफ द डाइपोल. ओके, यस. सो नाउ वी वांट टू फाइंड आउट द मैग्नेटिक इंडक्शन एट पॉइंट पी ड्यू टू द नॉर्थ पोल हुज पोल स्ट्रेंथ इज गिवन बाय प्लस एम हियर. ओके, एंड साउथ पोल का जो पोल स्ट्रेंथ है वो माइनस एम है यहाँ पे. तो इस केस में हम देख सकते हैं कि इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द मैग्नेटिक इंडक्शन एट पॉइंट पी ड्यू टू द नॉर्थ पोल तो वी कैन जस्ट डिनोट इट बाय बी बी प्लस. ओके, इसको हम या बी वन से डिनोट कर सकते हैं. बी वन इज गोइंग टू बी द मैग्नेटिक इंडक्शन ड्यू टू द नॉर्थ पोल एट पॉइंट पी हियर विच विल बी गिवन बाय द फॉर्मूला म्यू नॉट अपॉन फोर पाई इंटू स्मॉल एम अपॉन ये जो है अभी यहाँ पे एन पी स्क्वायर उसको हम लिख सकते हैं ठीक है, एन पी का स्क्वायर. Yes, and similarly B2 that is the magnetic induction at the same point P due to the south pole will be actually given by the formula mu naught upon 4 pi
into, here it is, m upon sp ka whole square, correct? Hai? Sp square, yes. But actually, if we just see the diagram here, then sp and np are going to be the equal in magnitudes. Sab to samajh sakte ho theek se? Ye jo sp ka magnitude hai aur ye np ka jo magnitude hai, wo same hi rehne wala hai. Uska reason ye hai ki this is a equator. The point p is going to be on the equator, and every point on the equator, we already know that it is equidistant from the end points of that segment, and that's why this sp is going to be same as np. And hence we can just say that this b1 also going to be same as b2. Since np is same as sp, we can say that b1 is same as b2. Okay, but only in magnitude, not in direction. Okay, ये डायरेक्शन में अलग अलग है. अगर इनका डायरेक्शन चेक करते हो तो पता चलेगा. देखो डायरेक्शन ऑफ एस बी वन एंड बी टू, अब ये तुमको पता है ऑलरेडी कि द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू द नॉर्थ पोल इज ऑलवेज डायरेक्टेड अवे फ्रॉम दैट नॉर्थ पोल, करेक्ट है? सो देयरफॉर द मैग्नेटिक फील्ड एट पॉइंट पी ड्यू टू द नॉर्थ पोल विल बी डायरेक्टेड अवे फ्रॉम इट एंड लाइक दिस. ओके, दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू द नॉर्थ पोल, यू कैन कॉल इट एज b1. okay, and at the same time the magnetic field at point p due to the south pole will actually be directed towards it, so we can just say it will be directed like this. Okay, even if they are in the same of the same magnitude, but still they are of different directions, and that's why we can just denote it by b2 here. Okay, ye b2 ka direction ho gaya. Abhi is case mein b1 aur b2 ka resultant dhoond ke nikalne ke liye hum is b1 ko resolve karenge दो कंपोनेंट्स में, जिसका एक कंपोनेंट बनेगा वर्टिकल इस तरह से. ओके, बी वन का एक कंपोनेंट जो है वो वर्टिकल बन रहा है इस तरह से, ये है उसका वर्टिकल कंपोनेंट. ओके, और ये बन गया उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, राइट? यस. एंड इन द सेम वे हियर बी टू ऑल्सो can be resolved into two components. So b2 ko bhi hum do components mein resolve kar sakte hai, one of which will be vertical, it will be like this, and another one will be actually horizontal, which is going to be in this way here. Okay, to abhi isme agar hum kya naam de denge inko, to abhi isme ek baat yaad rakho ki ye jo angle theta yahan pe humko dikh raha hai, wahi same angle yahan pe rahega. इस एंगल को भी हम थीटा बोल सकते हैं आराम से, बिकॉज ऑफ द करस्पॉन्डिंग एंगल्स, बिकॉज दिस लाइन एंड दिस लाइन आर जस्ट पैरेलल टू ईच अदर, एंड दिस इज गोइंग टू बी द ट्रांसवर्सल टू देम, राइट? सो ये करस्पॉन्डिंग एंगल्स होने की वजह से ये दोनों एंगल सेम बन जाएंगे. वंस दिस एंगल इज ऑब्टेंड, वी कैन जस्ट कॉल दिस ग्रीन कलर्ड, ये बी वन का जो हॉरिजॉन्टल कॉम्पोनेंट है उसको हम क्या बोल सकते हैं, वी कैन कॉल इट एज बी वन इंटू कॉस थीटा. ओके, सो दिस इज गोइंग टू बी बी वन कॉस थीटा हियर. Okay, and this vertical component will be actually b2 into sine theta, right? Yes, sorry, b1 into sine theta. Okay, so ye ban gaya vertical component. And at the same, if you just resolve this b2 also into components, then this red color wala jo component hai b2 ka horizontal wala, wo actually banega b2 into sine b2 into cos theta, right? So this b2 into cos theta, and here it will be b2 into sin theta here. तो vertical components जो है वो b2 sin theta और b1 sin theta, ये दोनों cancel हो जाएंगे. This component and this component will just cancel each other because they are vertically opposite and also they are equal in magnitude. See it here, ये दोनों magnitude में तो equal है b1 और b2, और sin theta तो same ही है, इसलिए यहाँ पे b1 sin theta and b2 sin theta will just cancel each other. But here we can just see that this b1 cos theta and b2 cos theta will just get add up together, and hence we can just get that the net magnetic field here, b net we can say, will actually be equivalent to b1 cos theta plus b2 cos theta here. Okay, so b1 cos theta plus b2 cos theta iske sum ke barabar ye net magnetic field rahega, but jaisa ki hum jante hain b1 and b2 is going to be same in magnitude. So therefore, we can just get the magnitude of net magnetic field to be simply 2 times of b1 cos theta, because we can just replace one for another. So here we can simply write b1 cos theta plus again b1 cos theta here, right?
And because of that, we can just get this as B1, sorry, 2B1 into cos theta. So that we can just get this 2 times of B1. Abhi B1 ka jo formula hai, ye pura formula jo hai, wo humko wahan pe rakhna hai. Right? So that we can just express this whole value of B1 replaced here. Okay? Ye aa gaya hamara value of B1. Okay. And at the same time, this should be multiplied with cos theta also. Okay. But what is cos theta here? If you just see it in the diagram, then we can see clearly that ye jo diagram hai, is diagram ke andar ye jo triangle hai ki nahi, OPM, OPN, is triangle ke upar focus karo theek se. To is triangle ke andar hum dekh pa rahe hai ki theta ka opposite side, adjacent side kaun sa hai? L hai, right? L is going to be the adjacent side of this theta here. And what is the hypotenuse? NP is going to be the hypotenuse. So therefore, cos theta ka formula kya hota hai? Adjacent upon hypotenuse. So we can just write that this cos theta will actually be equal to ON upon NP. Okay. Which can also be written as L upon NP. And hence we can just get this value of cos theta put here. So that we can just get the net magnetic field in this case here to be simply equal to 2 times of bracket mein mu naught upon 4 pi into small m upon np square, and outside the bracket there will be cos theta. Value of cos theta is just obtained to be L upon np, so that this net magnetic field here actually becomes mu naught upon 4 pi, which is just kept as it is, into here in the numerator we can just see this 2 m and L will just get multiplied together so as to form as m into 2L, right? And that is to be divided by this np square, and np actually becomes np cube, right? So here we can just put it as np cube, and then we can be able to find that the net magnetic field here will actually be equal to mu naught upon 4 pi into abhi yahan pe dekho ye jo capital m into 2l jo hota hai isko hi to hum capital m bolte hai, that is dipole moment, magnetic dipole moment it's called. Therefore we can just replace it by that capital M, and that is to be divided by np cube, where np is nothing but abhi dekho yahan pe np cube ka bhi value humko nikalna hai, theek hai. So if we just use the Pythagoras theorem in this triangle OPN here. तो इस ट्रायंगल के अंदर हम देख सकते हैं आराम से कि इसका हाइपोटेनियस का जो स्क्वायर है तो वो क्या बनेगा यहाँ पे? Yes, the hypotenuse square, that means NP square can actually be written to be equal to R square plus L square, correct है? And hence we can just get that NP is going to be equal to R square plus L square का root. लेकिन रूट का मतलब क्या होता है? रेस टू हाफ हुआ करता है, राइट? और यहाँ पे लेकिन हमको एनपी क्यूब चाहिए, राइट? तो एनपी क्यूब निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे दोनों तरफ क्यूब कर देंगे, सो दैट हियर क्यूब एक्चुअली बिकम्स इक्वल टू आर स्क्वायर प्लस एल स्क्वायर का होल रेस टू 1/2 का क्यूब, राइट? यस, इसका अगर क्यूब कर देंगे तो यहाँ पे एनपी का जो क्यूब है वो एक्चुअली हमको मिलने वाला है R square plus L square का whole raise to 3/2, okay? इन दोनों का multiplication यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि A raise to M raise to N क्या होता है? A raise to MN होता है. अभी ये value NP cube का अगर हम रख देंगे यहाँ पे तो हमको final formula मिलेगा magnetic induction का, जो कि net magnetic field at a point along the equator is actually going to be equal to mu naught upon 4 pi into capital M upon R square plus L square the whole raise to 3/2 in this way. Okay. So this is actually going to be the final formula for magnetic induction due to the particular magnetic dipole at a point along the equator. Okay. So both of these formulae, just revise them at home carefully so that we can just do the next things in the next lecture. Okay. So sorry for the time delay. Let us stop here. Thank you all of you.